अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। इंशाल्लाह मेरी दुआओं से ठीक ठाक फिट होंगे। आजकल तमाम फैंटेबलस मॉम्स इस्तकबाल रमज़ान और मुबारक की तैयारियों में मसरूफ़ हैं, तो ज़ाहिर बात है कि आप लोगों को फ्रिज की डीप क्लीनिंग करने की भी ज़रूरत पेश आएगी। मेरे चैनल पर फ्रिज की डीप क्लीनिंग और ऑर्गेनाइजेशन की वीडियो मौजूद है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। मेरे चैनल पर जाकर फ्रिज की डीप क्लीनिंग और ऑर्गेनाइजेशन की फुल वीडियो देखें। इंशाल्लाह आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और रमज़ान में फूड आइटम्स को स्टोर करने के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अल्लाह हाफ़िज़।